ମହିଳାଙ୍କୁ ସଶକ୍ତ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ କରିବା ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶାରେ ସ୍ୱର ପକ୍ଷରୁ ରାଜଧାନୀରେ ଏକ କର୍ମଶାଳା ଆୟୋଜନ ହୋଇଥିଲା। ଏଥିରେ ଜାତୀୟ ନାରୀ ଶକ୍ତିର ସମ୍ପାଦିକ ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ମନୀଷା କୋଠାରକର ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି। ତା ସହିତ ଆମର ଯିଏ ଚନ୍ଦନା ଦାସ ସ୍ୱରର ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦିକ ଅଛନ୍ତି ସେ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି। ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ତ ତାଙ୍କୁ ଅର୍ଗସ୍ ନ୍ୟୁଜ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବି। ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଆପଣଙ୍କୁ ଅର୍ଗସ୍ ନ୍ୟୁଜ୍କୁ ପ୍ରଥମେ ଚନ୍ଦନା ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବି। ଆପଣ କିଭଳି ଭାବରେ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୋଟେ ନୂଆ ସ୍ୱର ଦ୍ୱାରା ଆପଣ ଯଦି କହିବା ରାଜଧାନୀରେ ଏଇଟା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି, କେତେ ମହିଳାଙ୍କୁ ଆପଣ ଆତ୍ମନିର୍ଭରଶୀଳ କରିବା ପାଇଁ ଏଇଟା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି ଆଉ କେଉଁ କେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ ଏହାଦ୍ୱାରା ଆପଣ ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଶିଖେଇବେ? ହଜାରେ ମହିଳାଙ୍କୁ ସାରା ଓଡ଼ିଶାରେ କେମିତି ସେମାନେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହୋଇପାରିବେ, ନିଜ ଗୋଡ଼ରେ ଠିଆ ହୋଇପାରିବେ, ଆଉ ଯେଉଁ ସ୍ୱଳ୍ପ ସମୟ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ରହୁଛି ସେ ସ୍ୱଳ୍ପ ସମୟକୁ ସେ କେମିତି ଭଲ ଭାବରେ ବିନିଯୋଗ କରି ପରିବାର ପାଇଁ କିଛି ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ହୋଇପାରିବେ। ପ୍ରଥମେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଓଡ଼ିଶାର କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାର ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଏହାଦେହରେ ଆପଣ ସାମିଲ କରିଛନ୍ତି? ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆପଣ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ କରିବେ? ଯଦି ଆମେ ଦେଖୁଛେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କଥା କହିବା ବା ଏଜୁକେସନ୍ କଥା କହିବା, ଆପଣ କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରକୁ ମୁଖ୍ୟତଃ ଫାଷ୍ଟ ପ୍ରାୟୋରିଟି ଦେଉଛନ୍ତି ଆଉ କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାର ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଏଥିରେ ଆପଣ ସାମିଲ କରିଛନ୍ତି? ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲାରେ ଦୁଇଟା, ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଉ ଜଟଣୀ ଆମେ ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଆରମ୍ଭ କରିଛୁ। ଆଉ ଏଥିରେ 100 ଖଣ୍ଡେ ମହିଳାଙ୍କୁ ଆମେ ରୋଜଗାର ପାଇଁକି ତାଲିମ ପ୍ରାପ୍ତ କରିଛୁ। ଆମେ ଏଥିରେ ଫ୍ୟାବ୍ରିକ୍ ପେଣ୍ଟିଂ, କ୍ଲେ ଜୁଏଲାରୀ ଆଉ ଟାଇ ଆଣ୍ଡ ଡାଏ, ଆଉ ଯେଉଁ ଆମର ଘରେ ସବୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ଜିନିଷ ଅଛି ତା'ର କେମିତି ଉପଯୋଗ କରିକି ତା ଦେହରେ କିଛି ଗୋଟେ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ବନେଇକି ସେଇଟା କେମିତି ମାର୍କେଟେବୁଲ୍ ହୋଇପାରିବ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ 3 ଦିନିଆ କର୍ମଶାଳା ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଆୟୋଜିତ କରିଛୁ। ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଗୋଟେ କଥା ପଚାରିବି, ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ କରିବା ପାଇଁ ଆପଣ ଗୋଟେ ନିଆରା ପ୍ରୟାସ କରିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଯଦି କହିବା ପାଇଁ ପଇସା କେଉଁଠୁ ଆସୁଛି? ଆର୍ଥିକ ସାହାଯ୍ୟ ତ ନିହାତି ଭାବରେ ଦରକାର, ଆପଣ ନିଜେ ଫଣ୍ଡିଂ କରୁଛନ୍ତି ନା କୌଣସି ସଂସ୍ଥା ତରଫରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫଣ୍ଡିଂ ମିଳୁଛି ଯାହାଫଳରେ କି ଆପଣ ଯେଉଁ ନୂଆ ପ୍ରୟାସ ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ସଶକ୍ତ କରାଇବେ? ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆମର ଯାହା ସହିତ ଆଫିଲେଟେଡ଼୍ ଅଛୁ ଭାରତୀୟ ସ୍ତ୍ରୀ ଶକ୍ତି, ତା'ର ଆମର ସ୍ୱର ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍, ଆଉ ଏଥିରେ ଯେଉଁ ମହିଳାମାନେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ଭଲେଣ୍ଟିୟରଲି ଭାବରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି। ଯାହା ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଛୋଟ ମୋଟ ପଇସା ଅଛି ସେ ସେତିକୁ ବିନିଯୋଗ କରି ତା ଦେହରେ କିଛି ନା କିଛି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ କୌଣସି ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା କେଉଁଠୁ ନେଇନାହୁଁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ପୁରା ସେଲ୍ଫ ଫଣ୍ଡିଂ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆମେ କରିଛୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯିବା ଡକ୍ଟର ମନୀଷା କୋଠାରକର ଯିଏ ସମ୍ପାଦିକା ଅଛନ୍ତି ଜାତୀୟ ନାରୀ ଶକ୍ତିର। ମ୍ୟାଡ଼ାମ ପହେଲେ ତ ମୁଁ ଆପକୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦୁଙ୍ଗି କି ଆପ ହମାରେ ସାଥ ଯୋଡ଼େ ରହେ। ଫିର ଆପକା ନଜରିଆ କ୍ୟା ହେ ଓମେନ୍ ଏମ୍ପାୱରମେଣ୍ଟ କୋ ଲେ କରକେ ଆପକା ନଜରିଆ କ୍ୟା ହେ? जैसा हम सब जानते हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट के लिए अलग अलग प्रकार से हमें काम करना पड़ता है, तो भारतीय स्त्री शक्ति ने जैसे काम शुरू किया तब से उन्होंने ये समझा है कि कम से कम 5 फील्ड ऐसे हैं कि जिसके ऊपर फोकस करके काम करना पड़ेगा। तो जिसमें एजुकेशन है, एम्प्लॉयमेंट है, हेल्थ है, सेल्फ रिस्पेक्ट है या सेल्फ एस्टीम जिसको हम कहते हैं आत्मसम्मान, और उसके साथ साथ जेंडर इक्वालिटी। तो ये 5 मुद्दे ऐसे हैं कि जिनको लेकर अगर हम काम करते हैं तो फिर हम वुमेन एम्पावरमेंट के तरफ जा सकते हैं। तो ये 5 सूत्रों को लेकर भारतीय स्त्री शक्ति अलग अलग एक्टिविटीज़ कर रही है, जिसमें कुछ एक्टिविटीज़ है जो ऑन गोइंग एक्टिविटीज़ हैं, जो कंटिन्यूस हमारे जो चलती है वो है, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जैसे फैमिली काउंसिलिंग सेंटर्स है या हेल्प डेस्क है, तो इस प्रकार से कुछ प्रोजेक्ट्स है जो हमारी एक परमानेंट चलने वाला या स्थिर जिसको कहते हैं स्थायी प्रकल्प ऐसे चलते हैं, और कुछ जैसे इश्यूज आते हैं तो उसको लेकर भी हम जो काम करते हैं, मूवमेंट चलाते हैं, तो वो भी उस प्रकार के भी काम करते हैं। और उसके साथ साथ जैसा हम जानते हैं कि कानून का बहुत महत्व है इसमें, सोशल रिफॉर्म में भी और वुमेन रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसको ठीक करने के लिए भी, तो लॉ रिफॉर्म में भी हमारा काम बहुत अच्छे से चल रहा है। तो वुमेन रिलेटेड जितने भी लॉज है उसको, उसमें क्या क्या अमेंडमेंट्स होना चाहिए उसके बारे में सजेशंस देना, उसका स्टडी करना, और वुमेन रिलेटेड जो विभिन्न इश्यूज है उसके बारे में भी स्टडी करके उसका रिपोर्ट गवर्नमेंट को सबमिट करना, ये काम भी लगातार चलता रहता है। मैडम कितनी राज्यों में भारतीय स्त्री शक्ति का कार्य अब तक चल रहा है? हाँ, अभी 15 राज्यों में चल रहा है, जिसमें महाराष्ट्र में शुरुआत होकर मध्य प्रदेश, गोवा, फिर दिल्ली, गुजरात, केरल,
अभी ओडिशा में जैसे हुआ है शुरू, वैसे ही राजस्थान में हुआ है, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में हो रहा है, छत्तीसगढ़ में भी हमें संपर्क हुआ है। तो कुल मिला के 15 राज्यों में हमारा अभी काम चल रहा है। मैडम, आप जिस तरह से बता रहे थे, जिस जिस राज्यों में ये सब काम हो रहा है, अब तक कितने महिला इस तरह से स्वावलंबी हो रहे हैं अब तक? जैसे मैंने कहा कि ऐसे तो कोई पैरामीटर उसका नहीं है या उस प्रकार से कोई हम नहीं कह सकते, लेकिन अलग अलग जो प्रोग्राम्स हैं हमारे, यानी एक अगर प्रोग्राम की बात करते हैं तो अलग अलग एज ग्रुप के लिए हमारा काम है। एडोलेसेंट्स के लिए जो हम काम कर रहे हैं, जैसे उसके मेंस्ट्रुअल हेल्थ के लिए काम कर रहे हैं, तो उनके लिए तो मुझे लगता है आज यानी कम से कम एक 10-12 लाख तो लड़कियों को, मैं बिल्कुल कम ही बोल रही हूँ, इतने लड़कियाँ तो बेनिफिशियरी हो चुकी है। फिर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम हर जगह चलते हैं, उसमें भी बेनिफिशियरीज है, लीगल अवेयरनेस प्रोग्राम है। तो उसके द्वारा अभी हमने एक स्टडी किया था NCW के साथ, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के साथ, और उसमें हमने ये देखा कि वुमेन रिलेटेड गवर्नमेंट की जितनी स्कीम्स है, 5 स्टेट्स में हमने किया, 25 डिस्ट्रिक्ट्स में किया, और उसमें हमने ये देखा कि जो वुमेन रिलेटेड स्कीम्स है उसका इम्पैक्ट वुमेन एम्पावरमेंट में क्या हुआ है। तो ये स्टडी भी होकर हमारा रिपोर्ट अभी हमने सबमिट किया है। तो एक उस प्रकार से भी हम उसको देख रहे हैं, जिसमें ओडिशा भी एक स्टेट था हमारा। ओडिशा के महिला जो है उनका एम्पावरमेंट करने के लिए आपके पास और क्या क्या प्लानिंग है, अब फ्यूचर प्लानिंग क्या है? हाँ, अभी जैसे मैं 2-3 दिन से तो मैं खुद यहाँ थी, उसके पहले भी हमारे बाकी कार्यकर्ता भी आते रहे हैं, और स्वर की जो इतनी यहाँ पर जो हमारी कार्यकर्ता है, तो हर राज्य के अपने कुछ इश्यूज होते हैं, तो उन इश्यूज को फोकस करके काम करना, ये ओडिशा के लिए भी हम सोच रहे हैं। तो ओडिशा में जैसा हमने कहा कि एडोलेसेंट्स के लिए जब हम काम करते हैं तो मेंस्ट्रुअल हेल्थ को लेकर नहीं केवल, लेकिन जो ड्रॉप आउट लड़कियां हैं जो बस्तियों में हैं, तो उनकी शिक्षा को कंटिन्यू करना, फंड हर एजुकेशन जैसे जो प्रोग्राम है उनको चलाना, या फिर जो विक्टिम है लड़कियाँ, तो जैसे अभी किसी ने बताया कि उड़ीसा में इस प्रकार से कुछ वारदातें हुई है या सुसाइड एक दो लड़कियों ने जो किया है, ऐसी अगर कुछ घटनाएं घटती है तो उन घटनाओं को लेकर भी उनको हम किस प्रकार से जस्टिस दिलवा सकते हैं, और वो न हो प्रिवेंशन के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो हम जैसे अभी उत्कल यूनिवर्सिटी में जाके कल ऑनरेबल VC मैडम से भी मिले, तो उनके साथ भी हम कोलैबोरेशन में इस प्रकार के प्रोग्राम कॉलेज गोइंग लड़कियों के लिए भी चलाना हमने उसका प्लान किया है। तो उस प्रकार की कुछ योजनाएं हैं कि जो कॉलेज गोइंग और स्कूल गोइंग जो एडोलेसेंट्स लड़कियां हैं, उन दोनों के लिए उनको फोकस करके ये एक प्रोग्राम हमने पहले हमने हाथ में लिया है कि करना चाहिए। स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम तो है ही, जिससे एम्पावरमेंट होती है, क्योंकि इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस ये बहुत ही एम्पावरमेंट के लिए आवश्यक है, तो वो भी हमारा कार्यक्रम उसके साथ में रहेगा ज़रूर। और SHGs जो है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो है, उनके लिए भी उनको ट्रेनिंग देना और उनको एम्प्लॉयबल बनाने के लिए या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट उनको दिलाने के लिए और उनको मार्केट उपलब्ध करवाने के लिए हम जो जो कर सकते हैं उस प्रकार से भी हमारी यहाँ पे योजनाएं शुरू है। वे पुणी आपण पाख को फेरवा को चाहिए। मैडम, स्वरा फाउंडेशन जोटा कि ओडिशा रे प्रथम थर पई आपण जेंबले बाबरे कहतले 70 जण महिला को नेके एटा आरंभ करिसेंती, एवं 2 डिस्ट्रिक्ट रे एटा आपण आरंभ करचो, यार फ्यूचर प्लानिंग कोन रहिछि, केउ केउ डिस्ट्रिक्ट आपण कवर करिवे, और स्पेशली रूरल रो जो महिला माने अछंती तांकु सशक्त करबा पई कोन कोन सब आपणकर प्लानिंग रहिछि स्वरा फाउंडेशन तरफ। कम से कम एबे आमे द्वितीय पर्याय रे 5 जिल्ला को कवर करिवु, आउ जो 70 लोक रखीचु ताको कम से कम 200-300 ए 2-3 कवर करिबु जिला कम तो सब कवर करिवार अछि। जो आमे कहूचु जे आर्थिक स्वावलंबी हबा महिलांकर बहुत दरकार होउचि, से जो भी 2-3 घंटा तांको मिलुचि से 2-3 घंटा रे भी किछि भी बनै परिबे, आउ सेटार पई कि बहुत किछि पैसा खर्च हबो ता भी नुह, तांका हात पांता रे जहां भी जिनिष अवेलेबल अछि ता देरे से माने किछि प्रोडक्ट बनै परिबे, से प्रोडक्ट को केमिति मार्केटेबल हब, ताकु केमिति डिजिटल मार्केटिंग करि परिबु, ताकु आमे आगामी दिन रे स्टॉल लगै परिबु,
କାହିଁକି ନା ବହୁତ କିଛି ମହିଳା ଜାଣିନାହାନ୍ତି ଯେ କ'ଣ କରିବାକୁ ହେବ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ବହୁତ କ୍ରିଏଟିଭିଟି ଅଛି। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଏଇସବୁ ଜାଗାକୁ ଗଲୁ ଆମେ ଦେଖିଲୁ ମହିଳାମାନେ ନିଜେ କହୁଛନ୍ତି ଆଚ୍ଛା ଆମେ ଏଇ ଜିନିଷଟା କରିପାରିବୁ ଆମେ ଜାଣିନଥିଲୁ। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଏଇ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କଲୁ ସେମାନେ ନିଜେ ଫୋନ୍ କରି କହିଲେ ଆମେ କିଛି କିଛି ବନେଇଛୁ ଆମେ ଡିସପ୍ଲେ କରିପାରିବୁ କି ମ୍ୟାଡ଼ାମ, ଆମେ କହିଲୁ ଡେଫିନେଟଲି। ତ ମାନେ ମହିଳା ଚାହୁଁଛି ଯେ କିଛି କରିବା ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ ସେ ଗୋଟେ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ପାଉନି। ତ ସେଇ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଆମେ ଭାବୁଛେ ସ୍ୱର ତିଆରି କରିବ, ଆଉ ସେଇ ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ପୁରା କେମିତି ସେ ନିଜେ ସ୍ୱରଲମ୍ବୀ ହୋଇପାରିବ, ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହୋଇପାରିବ, ସେ ପାଇଁକି ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଚଳେଇବ। ଆଉ ଗୋଟେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଗୋଟେ କଥା ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ପୂର୍ବରୁ ଯଦି କହିବେ ପ୍ଲାଣ୍ଟେସନ୍ ହେଉ, ବ୍ଲଡ୍ ଡୋନେସନ୍ କ୍ୟାମ୍ପ ହେଉ, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯେଉଁଟାକି ସୋସାଇଟିକୁ ଗୋଟେ ଭଲ ମେସେଜ୍ ଦେଉଛି, ସୋସାଇଟିର କିଛି ଭଲ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଲାଗୁଛି, ସେଭଳିଆ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ମଧ୍ୟ ପୂର୍ବରୁ ସ୍ୱର କରିଛି, ଆମେ ଆଗରୁ ଦେଖିଛୁ ମଧ୍ୟ। ଏବେ କ'ଣ ସ୍ୱରର ଆଉ ପ୍ଲାନ୍ କ'ଣ, ଆଉ କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମହିଳାଙ୍କର ଏମ୍ପାୱାରମେଣ୍ଟ ହେଉ, ବା ଆପଣ ଏବେ ଯେଉଁ ଭଳିଆ କହିଲେ ଓମେନ୍ମାନଙ୍କ ଏମ୍ପାୱାରମେଣ୍ଟ ପାଇଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ ଯୁବତୀମାନେ ରହୁଛନ୍ତି ଅଧା ପାଠ ଛାଡ଼ିକି ପାଠପଢ଼ା ଛାଡ଼ି ଦେଇଛନ୍ତି ବା ଅଧା ପାଠ ପଢ଼ିକି ଘରେ ବସିଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ରହିବ ମୂଳ ମାନେ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ରହିବ, କାମ କେମିତି କରିବେ, ଯେମିତି ସେମାନେ ମଧ୍ୟ କିଛି ଇନକମ୍ କରିପାରିବେ, ନିଜେ ମଧ୍ୟ ନିଜେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରିବେ। ଡେଫିନେଟଲି ଆମେ ଚାହିଁବୁ କି ଯେଉଁ ଡ୍ରପ୍ ଆଉଟ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ତି ସେ କ'ଣ ପାଇଁକି ଡ୍ରପ୍ ଆଉଟ୍ ହୋଇଛନ୍ତି ତା'ର କାରଣ ଖୋଜିବୁ। ଯଦି ସେ ଡ୍ରପ୍ ଆଉଟ୍ରୁ ପୁଣି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ପଢ଼ିବା ପାଇଁକି, ତ ଆମେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ସ୍ୱର ପ୍ରୋତ୍ସାହିତ କରିବ। ପ୍ରଥମେ ତାଙ୍କର ଶିକ୍ଷାଗତ ଯୋଗ୍ୟତା ସେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରନ୍ତୁ, ତାପରେ ଯଦି ଯଦି ତାଙ୍କର କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଇଥିବ, ସେମାନେ ଚାହୁଁଥିବେ ଯେ ନାଇଁ ଆମକୁ ରୋଜଗାର ନିହାତି ଦରକାର ଘର ଚଳାଇବା ପାଇଁ, ତା'ର ବି ବ୍ୟବସ୍ଥା ସ୍ୱର କରିବ ବୋଲିକି ଭାବୁଛି। ଆଉ ଆମେ ଯେଉଁ ଏଇସବୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରୁଛୁ, ତ ବିଭିନ୍ନ ବ୍ୟାଙ୍କ ହେଉ, ବିଭିନ୍ନ ସ୍ପନ୍ସରସିପ୍ ହେଉ, ସେମାନଙ୍କୁ ବି ଆମେ ଅନୁରୋଧ କରିବୁ, କାହିଁକିନା ଆମର କାମ ଦେଖି ବହୁତ ଏଜେନ୍ସି ସଂସ୍ଥା ସେମାନେ ବି ନିଜ ଆଡ଼ୁ ହାତ ବଢ଼େଇଛନ୍ତି ସହାୟତା କରିବା ପାଇଁକି। ତେଣୁ ମୁଁ ଭାବୁଛି ଆଗାମୀ ଦିନରେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଆମେ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ କାମ କରିବୁ। ଆଉ ଗୋଟିଏ କଥା କହି ରଖୁଛି, ଖାଲି ସ୍ୱର ଯେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ଉପରେ କାମ କରୁଛି ତାହା ନୁହଁ, ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ ଯେ ଗୋଟେ ମହିଳାର ସାମାଜିକ, ଆର୍ଥିକ, ମାନସିକ ସବୁ ପ୍ରକାର ବିକାଶ ହେଉ। ତେଣୁ ସେଥିପାଇଁକି ଯେମିତି ଆମେ ସରକାର ବି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଯୋଜନା କରୁଛି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର, ଆମେ ତାକୁ ବି ତା ଉପରେ ବି କାମ କରୁଛୁ। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କର ବହୁତ ସ୍କିମ୍ ଅଛି ଯେ ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଆଗକୁ ନେବାରେ, ଆଉ ଯେମିତି ଏବେ ଗୋଟେ ଡିସିସନ୍ ହେଲା ଯେ ମ୍ୟାରେଜ୍ ଏଜ୍କୁ ନେଇ 18 ଇୟର୍ସକୁ ନେଇକି 21 ମହିଳାମାନେ ବାହା ହେବେ, ତ ତା ଉପରେ ବି ଆମେ ଗୋଟେ ଆଲୋଚନା ଚକ୍ର କରିଥିଲୁ, ସେମିନାର କରିଥିଲୁ। ଆମର ରେଖା ଶର୍ମା ଯିଏ ଅଛନ୍ତି NCW ଚେୟାରପର୍ସନ୍, ତାଙ୍କୁ ବି ଡାକିଥିଲୁ, ଏଇ ସେମିନାରରେ ଭାଗ କରିଥିଲୁ। କଲେଜରେ ଯାଇକି ସେଇଭଳିଆ ସେମିନାର କରିଥିଲୁ ଯେ ପିଲାମାନେ କ'ଣ ଭାବୁଛନ୍ତି, ଯେ 18 ବର୍ଷରୁ 21 ବର୍ଷ ଯେଉଁ ବଢ଼ିଛି ସେମାନେ କ'ଣ ଭାବୁଛନ୍ତି। ଆମେ ତ ଭାବୁଛୁ ଠିକ୍ ଅଛି 21 ବର୍ଷ ବାଦ, ବଟ୍ ତାଙ୍କର ବି ବିଚାର ବି ସ୍ୱର ନେଉଛି, କାହିଁକିନା ସ୍ୱର ଜାଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ପ୍ରଥମେ ମହିଳା ଆଉ ଜଣେ ଗର୍ଲସ୍, ଆଡୋଲେସେଣ୍ଟ ଗର୍ଲସ୍, ସିଏ କ'ଣ ଭାବୁଛି ବିବାହ ପ୍ରତି, ତା'ର କ'ଣ ବିଚାର ଅଛି। ତେଣୁ ସ୍ୱର ସବୁ ପ୍ରକାରର ମହିଳାମାନଙ୍କର, ଚାହେ ସେ ବାଳିକା ହେଉ ମହିଳା ହେଉ, ସ୍ୱରରେ ଯେଉଁମାନେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ବା ଭାରତୀୟ ସ୍ତ୍ରୀ ଶକ୍ତିରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ 18 ବର୍ଷରୁ ନେଇକି 80 ବର୍ଷ, ଏଭଳିଆ କୌଣସି ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ନାହିଁ କି ଯେଉଁଥିରେ 18 ବର୍ଷରୁ ନେଇ 80 ବର୍ଷ ମହିଳାମାନେ ଭଲ୍ୟଣ୍ଟିୟର୍ଲି ସ୍ୱ ଇଚ୍ଛାରେ ନିଜ ହାତରୁ ଖର୍ଚ୍ଚ କରି କାମ କରୁଛନ୍ତି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବିରଳ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍। ଚନ୍ଦା ମ୍ୟାଡ଼ାମ, ଆପଣ ଯଦି ଦେଖିବେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଆପଣ ଏଇ କର୍ମଶାଳାଟିକୁ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଏବଂ ରାଜଧାନୀର ଯେଉଁ ମହିଳାମାନେ ଅଛନ୍ତି ଏଥିରେ ବହୁତ ସଂଖ୍ୟାରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ, ସେଭଳି ଭାବରେ ମୁଁ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବି ଯେଉଁ ରୁରାଲ ଏରିଆ ରହିଛି, ଯେଉଁ ସବୁ ରୁରାଲ ଅଞ୍ଚଳର ମହିଳାମାନେ ରହିଛନ୍ତି, ସେମାନେ କିଭଳି ଭାବରେ ରୋଜଗାରକ୍ଷମ ହୋଇପାରିବେ, ସେମାନେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହୋଇପାରିବେ, ତା ପାଇଁ ସ୍ୱର ଫାଉଣ୍ଡେସନର କ'ଣ ଆଗକୁ ଫ୍ୟୁଚର ପ୍ଲାନିଂ ରହିଛି, ଆପଣ କେଉଁ କେଉଁ ଅଞ୍ଚଳ ଏଥିରେ କଭର କରିବେ, ଏବଂ ରୁରାଲର ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ସ୍ୱର ଫାଉଣ୍ଡେସନ ଆଗକୁ କ'ଣ ସବୁ କରିବ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମର ଯେଉଁ ମଦର ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ଅଛି ଭାରତୀୟ ସ୍ତ୍ରୀ ଶକ୍ତି, ଆମର ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ନେଇଛୁ ହାତକୁ ନେଇଛୁ, ଗ୍ରାମ ଚେତନା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ତ ଗ୍ରାମରେ ଯେତିକି ମହିଳାମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ବି ବିକାଶ ହେଉ, ଏଇଟା ସ୍ୱର ବି ଭାବୁଛି ଏବଂ ଭାରତୀୟ ସ୍ତ୍ରୀ ଶକ୍ତି ବି ଭାବୁଛି। ସେଥିପାଇଁକି ଖାଲି ଯେ ସହରାଞ୍ଚଳ ନୁହଁ, ଏଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ହାତକୁ ନେଇକି ଆମେ ଗାଁ ଗାଁକୁ ବି ଯିବୁ,
ଗାଁରେ ବି ଯେଉଁ ମହିଳାମାନେ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ବି ବୌଦ୍ଧିକ ବିକାଶ ହଉ, ଶାରୀରିକ ବିକାଶ ହଉ, ଆଉ ଆର୍ଥିକ ବିକାଶ, ଇଏ ସବୁ ପ୍ରକାର ବିକାଶର ବି ଚିନ୍ତା ସ୍ୱର କରୁଛି। ଆଉ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆମେ ଯେଉଁ ଆମର ଯୋଜନା ଅଛି ଆମେ ଗାଁକୁ ବି ଯିବୁ। ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଆପଣ ଗାଁକୁ ଯିବେ କହିଲେ, ଆପଣ ନିଜେ ଯେଭଳି ଭାବରେ ଫିଲ୍ଡରେ କାମ କରିଛନ୍ତି, ଆପଣ ନିହାତି ଭାବରେ ଗାଁ ମହିଳାମାନଙ୍କ ଚିନ୍ତାଧାରା କଥା ଯଦି କହିବା, ଏବେ ଏବେ ବି ବହୁତ ଲୋକ ମହିଳାମାନେ ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ କି ସେତେଟା ଶିକ୍ଷିତ ନୁହନ୍ତି, ଆଉ ବହୁତ ମହିଳା ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି। ଯଦି ଆମେ ଋତୁସ୍ରାବ କଥା ଦେଖୁଛେ ତ ସେମାନଙ୍କ ମନରେ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ ଅଛି, ତାକୁ ତା ଉପରେ ସ୍ୱର କିଛି କାମ କରିବ କି ଇନ୍ ଫ୍ୟୁଚର? ଖାଲି ଏଇଟା ନୁହଁ ଯେ ଗାଁମାନଙ୍କରେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ ଅଛି, ଯେଉଁମାନେ ସହରାଞ୍ଚଳରେ ବି ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ବି କିଛି କିଛି ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଋତୁସ୍ରାବ କଥା କହୁଛନ୍ତି, ତ ଆମେ ଭାରତୀୟ ଶ୍ରୀଶକ୍ତି ଆଉସୋର ଆମେ ମେନ୍ସଟ୍ରୁରାଲ ଯେଉଁ ହାଇଜିନ୍ ଅଛି, ମେନ୍ସଟ୍ରୁରାଲ ହାଇଜିନ୍ ଉପରେ ବି କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛୁ। ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ହେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ହାଇଜିନ୍ ସେଇଟା ଆମର ପ୍ରାୟୋରିଟି ରହୁଛି। କିନ୍ତୁ କାହିଁକି ନା ଜଣେ ମହିଳାର ଯଦି ହେଲ୍ଥ ଆଉ ଆଉ ହାଇଜିନ୍ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ନ ଦିଏ ତାହେଲେ ସେ କେବେ ବି ନିଜେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହେଇପାରିବନି। ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ କହିବାକୁ ଗଲେ ଏଇ ଉପରେ ବି, କାହିଁକି ନା ଗୋଟେ ମହିଳା ଘରେ କାମ କରୁଛି, ଅନବରତ କାମ କରୁଛି, ତାର ଯଦି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଠିକ୍ ରହିବ ନାହିଁ ତ ସେ କେବେ ବି ଜଷ୍ଟିସ୍ ଦେଇପାରିବନି ତାର କାମକୁ। ତେଣୁ ତା ଉପରେ ବି ସ୍ୱର ବହୁତ ପ୍ରକାର କାମ କରୁଛି। ମନୀଷା ମ୍ୟାଡ଼ାମ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପାସ୍ ଆଉଙ୍ଗି, ପହିଲେ କେ ମହିଳା ଔର ଆଜ କେ ମହିଳା ମେ କ୍ୟା ଡିଫରେନ୍ସ ଦେଖ ରହେ ଆପ? बेसिक जो डिफरेंस है वो तो हम नहीं देख रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार से हम देखते हैं कि उस समय की भी जो महिलाएं हैं वो भी इतने प्रतिकूल परिस्थिति में भी काफ़ी सशक्त होती थी, और उसको भी उन्होंने अच्छे से जिसको कहते हैं संघर्ष भी किया। जब बिल्कुल ही शिक्षा के प्रावधान नहीं था हमारे देश में, जो हम आज़ादी के पहले की बात करते हैं तो उसके उस समय की, तो 19th century में भी हम देखते हैं कि जब शिक्षा की शुरुआत हुई, लेकिन उस समय भी महिलाओं ने बहुत संघर्ष के साथ उस शिक्षा को हासिल किया। तो एम्पावरमेंट की अगर बात करते हैं तो महिलाएं हर सदी में बहुत विपरीत परिस्थिति में भी एम्पावर्ड, यानी अंदर की शक्ति है उनकी वो तो बहुत अच्छी और बुलंद है ऐसा कह सकते हैं, लेकिन जो परिस्थिति है उसके कारण जो फ़र्क पड़ा है, तो आज हम देख रहे हैं कि जैसे हमारे पहले का एक जनरेशन था कि जो करीबन ग्रेजुएशन कैसे तो भी ले सकता था, आज हम देखते हैं कि आराम से हम पोस्ट ग्रेजुएशन तक चले जाते हैं। तो ये एक शिक्षा के इसमें लिटरेसी रेट काफ़ी बढ़ा है, 80% तक हमारे यहाँ पर लिटरेसी रेट है, तो वह एक अच्छा साइन है। अगर हेल्थ के पैरामीटर्स देखते हैं तो हेल्थ में भी हमें दिखाई देता है कि मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट और इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, ये दोनों जो चीज़ें हैं वो भी पहले से काफ़ी कम हुए हैं। डिज़ायरेबल अभी वो हम उस वहाँ तक नहीं गए हैं, लेकिन काफ़ी कम हुए हैं। बाकी जो क्षेत्र है जो बिल्कुल ही जहाँ पर महिलाएँ दिखती नहीं थी, वहाँ के क्षेत्रों में भी आज महिलाएँ दिख रही है, और महिलाएं जो चीज़ें बोल नहीं सकती थी या उनको हिम्मत नहीं थी उतना बोलने की, तो आज हम देखते हैं कि वो काफ़ी खुलेपन से वो अपने जो विचार हैं वो रख पा रही है, और समाज भी उसको स्वीकार रहा है। भारतीय समाज की एक विशेषता मुझे लगती है कि भारतीय समाज बहुत जल्दी से एक्सेप्ट कर लेता है, क्योंकि बेसिकली जिसको हम कहते हैं कि प्रिंसिपली हम ये मानते हैं कि महिलाएँ और पुरुष ये समान है, जेंडर इक्वालिटी भारतीय मूल विचार में ही है। हम ये कहते हैं कि सभी में आत्मा एक है और आत्मा जेंडरलेस है, तो इसका मतलब है कि स्त्री और पुरुष में भी आत्मा एक है। तो कोई भी चीज़ अगर महिलाओं के बारे में होती है उसका विरोध हम नहीं करते हैं, प्रिंसिपल ही नहीं होता है। प्रैक्टिस में आने के लिए भले ही समय लगता हो, और हर राज्य के अनुसार या समाज के अनुसार भी स्थिति अलग अलग हो सकती है, लेकिन हम जो देख रहे हैं कि कुल मिला के महिलाओं की तरफ देखने का जो रवैया है वो भारत में बहुत ही उस तरीके से देखेंगे तो अच्छा है। लेकिन धीरे धीरे जो आदत अभी बन रही है कि महिलाओं को हर क्षेत्र में आने के लिए कोई रोक टोक नहीं है, वो वहाँ जा रही है, तो पहले की जो महिलाएं थी और अभी की जो महिला है उस तुलना में एक तरीके से तो देख रहे हैं कि बहुत अच्छा एक डेवलपमेंट हुआ है। लेकिन दूसरा जो मुझे लगता है कि जो एक थोड़ा सा नकारात्मक जिसको हम कह सकते हैं, ऐसा भी एक चित्र मुझे एक हमें लगता है कि दिखाई दे रहा है कि जो आज़ादी के पहले और आज़ादी के समय जो संघर्ष महिलाओं ने किया और जिस झील के साथ महिलाएं आगे आई, आज़ादी प्राप्त करने में भी उन्होंने संघर्ष किया, और हर क्षेत्र में हमें दिखता है कि महिलाएं वहां पर आगे थी पुरुषों के साथ साथ, लेकिन इसके बावजूद भी सामाजिक विषयों के साथ जुड़ना,
या समाज के विकास में सहभागी होना या सामाजिक कार्यों में रुचि दिखाना, इसमें महिलाएं उतनी अभी भी सहभागी नहीं हो रही है। यानी एक समय ऐसा था कि जो हो रही थी महिलाएं, भले ही वो ज़्यादा शिक्षित नहीं थी, भले ही वो उतना जानती नहीं होगी, लेकिन वो समाज के लिए बहुत काम करने के लिए उत्सुक होती थी। लेकिन आज सब कुछ अनुकूल होने के बाद भी महिलाओं को इस काम के लिए आगे लाना, ये हमारे जैसे ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही उसके लिए संघर्ष करना पड़ता है। राजनीति में कंपैरेटिवली महिलाएं आगे आ रही है, वो बहुत अच्छा साइन है, क्योंकि लीडरशिप में आगे आना, डिसीजन मेकिंग में महिलाओं का रहना, ये भी बहुत आवश्यक है। लेकिन सामाजिक कार्यों में भी उन्होंने आगे जो आना चाहिए आज महिलाओं ने, वो जितना हम समझते हैं आना चाहिए उस तुलना में नहीं आ रहा, नहीं वो आगे आ रही है, ये भी एक चित्र हमें दिखाई दे रहा है। मैडम, आप उड़ीसा आए हैं और यहाँ के महिला जो है उनके लिए आपका क्या मैसेज रहेगा? मैं जितना मैं समझ पाई हूँ तो मुझे एक लगता है कि उड़ीसा की जो महिला है, एक तो जिसको हम कहते हैं कि डाउन टू अर्थ है, सिंपल लिविंग है, लेकिन बहुत अच्छे से शिक्षित भी है, और समाज के लिए काम करने के लिए मुझे नहीं लगता है कि रोक टोक उसमें कोई है। जो हमारी कार्यकर्ताओं को मैं जब देखती हूँ तो बहुत अच्छे से समझकर काम करने की इच्छा रखने वाली ऐसी ये महिलाएं हैं, और दिखावा ज़्यादा नहीं है। कभी कभी जो हम देखते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाली महिलाओं का थोड़ा सा ये रहता है कि कुछ अगर पद मिल जाए तो हम चले जाएंगे या इस प्रकार से, लेकिन हमारे यहाँ पे जो कार्यकर्ता मैं देखती हूँ उनमें ऐसा कुछ मुझे नहीं दिखाई देता है। कुल मिला के उड़ीसा बहुत कल्चरली भी रिच मुझे लगता है, और जो हमारे रूट्स है, इंडियन रूट्स जो है, उससे बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है, और इसीलिए मुझे लगता है कि इंडियन रूट्स से जो जुड़ा हुआ है उसमें ये सब वैल्यूज़ अपने आप आ जाता है। कुल मिला के समाज और महिलाएं, उनके तरफ ये देखती हूँ कि वो बहुत अच्छी तरीके से इन विषयों को आगे भी ले जा सकते हैं, और लॉन्ग टर्म उसका इफेक्ट बहुत अच्छा हो सकता है। मैं पुणि थे चंदना मैडम को पाख को पुणि थे फेरवाक चाहिए। मैडम, आप दीर्घ दिन है ओडिशा रे, आपणकर जन्म ओडिशा रे, आपण काम करिसंती, बहुत महिला काम करिसंती, आपण आजिकालीर महिला मानको पूर्वर देखिसंती किबळे भाबरे महिला माने कार्यरत थिले, रोसेई करूथिले, बाहर को मुख्यतः सेमानको चाकरी कार्यरे हो बा विभिन्न स्वावलंबी क्षेत्र रे मध्ये सेमानको सुजोग मिलु नथिला। वर्तमान समय सहित सबकिछि परिवर्तन हेउछि, आपण मध्ये निजे ସେଟାକୁ ଅନୁଭବ କରୁଥିବେ, ଦେଖୁଥିବେ। ଆଜିକାଲି ମହିଳା ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ନିଜେ ମଧ୍ୟ ଚାହୁଁଛନ୍ତି କରିବା ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ ବାହାରକୁ ଆସିପାରୁନାହାନ୍ତି, ସେଭଳିଆ ମହିଳାଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ମେସେଜ ରହିବ? ଆପଣ ଯେଉଁ କହିଲେ ଯେ ଆଗରୁ ମହିଳାମାନେ ଆସୁନଥିଲେ ଆଉ ଏବେ ମାନେ ସୁଯୋଗ ପାଉନଥିଲେ, ଏବେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛି, ଆଉ ମୁଁ ଭାବୁଛି ସରକାର ବି, ଆମର କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବି ବହୁତ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛି। ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯେ କେତେ ପ୍ରକାର ଯୋଜନା ମହିଳାମାନଙ୍କ ପାଇଁକି କରାଯାଇଛି। ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା ଯୋଜନା ଯେମିତି ବାହାରିଥିଲା ସେତେବେଳେ, ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା ଯୋଜନାରେ ବହୁତ ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଗ୍ୟାସ୍ ଯୋଗାଇ ଦେବାର ତା'ର ପଛପଟେ କ'ଣ କାରଣ ଥିଲା? କାରଣ ଥିଲା ଯେ ଜଣେ ମହିଳାର ଯଦି ଗ୍ୟାସ୍ରେ ରୋଷେଇ କରୁଛି, ତା'ର ମାନେ ଯେଉଁ ଶାରୀରିକ ଉନ୍ନତି ହେଉଥିଲା, ଏବଂ ସେ ବାକି ସମୟ ଯେଉଁ ବଞ୍ଚୁଥିଲା ସେ ସମୟରେ ମାନେ ଅନ୍ୟ କାମ ବି କରିପାରୁଥିଲା। ତେଣୁ ସମୟ ଆଗରୁ ମିଳୁନଥିଲା, ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ସମୟ ମିଳୁନଥିଲା। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏଥିପାଇଁ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଯୋଜନା କରିଛନ୍ତି, ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛନ୍ତି। ସ୍କିଲ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ମୁଁ ଯଦି କହିବି, ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କୌଶଳ ବିକାଶ ଯୋଜନା ନାମରେ ଯେଉଁ ଯୋଜନା ବାହାରିଛି, ସେଥିରେ ବି ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଟ୍ରେନିଂ ଦେଇକି, ଆଗରୁ ଆମେ ଭାବୁଥିଲୁ ମହିଳାମାନେ କେବଳ ସିଲାଇ ଶିଖିବେ, ଗୋଟେ ଟ୍ରାଡିସନାଲ ୱେରେ କାମ କରୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏବେ ଆପଣଙ୍କ ମହିଳାମାନେ ମିଡ଼ିଆ ଲାଇନ୍ରେ ଯାଉଛନ୍ତି, ମହିଳାମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଫିଟର୍, ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଆନ୍ ଏସବୁ କାମରେ ବି ମହିଳାମାନେ ଗଲେଣି। ଆଗରୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଦେଖୁଥିବୁ ITI ମାନେ କେବଳ ପୁଅମାନେ ଶିଖୁଥିଲେ, ଝିଅମାନେ କେବଳ ଯାଉନଥିଲେ, ITI ମାନେ ଭାବୁଥିଲେ ଯେ କେବଳ ପୁଅମାନଙ୍କର, କିନ୍ତୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ମହିଳାମାନେ ବି ଆସିଲେଣି। ଆଉ ମୋତେ ଲାଗୁଛି ଏବେ ମହିଳାମାନଙ୍କର ବହୁତ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଇଛି। ଯେତେବେଳେ ଆମେ କମ୍ୟୁନିଟିରେ କାମ କରୁଛୁ ଆର୍ ବୁଲୁଛୁ, କଥାବାର୍ତ୍ତା କରୁଛୁ, ସେମାନେ ବହୁତ ପ୍ରକାରର ଏକ୍ସପୋଜ୍ ହେଲେଣି, ବାହାରେ କରିବାକୁ ବି ଇଚ୍ଛା ଅଛି। କିଛି ତାଙ୍କ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଦରକାର, ଯେଉଁମାନେ କି ଟିକିଏ ଆଗକୁ ନେଇକି ତାଙ୍କୁ ବତେଇବେ ଏଇ ଜାଗାରେ ଏମିତି ସ୍କିମ୍ ଅଛି, ଏଥିରେ ଏଇଆ ଅଛି, ମୁଦ୍ରା ଯୋଜନାରେ ଯେମିତି ଲୋନ୍ ମିଳୁଛି ମହିଳାଙ୍କ ମାନଙ୍କ ପାଇଁକି,
एमएसएमई रे सेक्टर रे भी काम करी परचंती स्टार्टअप आरंभ होई छी आ स्टार्टअप रे बहुत महिला माने भी जोग देचंती मु आपण जानिथिबे एबे ओडिसा रे रिसेंटली बहुत प्रकार एग्जिबिशन होई छी महिला मानकर एंटरप्रेन्योरशिप रे भी से माने करचंती तो डेफिनेटली महिला माने आगु को जिबे आ सोर सेइति पाई के भी चेष्टा करू छी केमिति महिला माने आगु को आसीबे से सोरर ये जो प्रचेष्टा जारी है। मनीषा मैडम, मैं अब मनीषा मैडम के पास जाना चाहूँगी। मैडम, आप पूरी आए हैं और पूरी के जो कल्चरल है वो वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में ही है, उसके बारे में आप क्या विचार रखते हैं? जी, मैं मुझे जो थोड़ा सा उसका जो कहानी समझ में आई है जगन्नाथ जी की, तो उसमें भी ऐसा है कि कोई भी अगर जिसको हम अन्याय कहते हैं तो अन्याय को ना लक्ष्मी ने सहन किया और उसका सही जवाब उन्होंने दे दिया है। और उसका सही जवाब जिस प्रकार से उन्होंने दिया है तो एक वो मिसाल बन के हमारे सामने एक हो जाता है महिलाओं के लिए। और ऐसी कई सारी कहानियां हमारे इसमें माइथोलॉजी जिसको नहीं कहेंगे लेकिन हमारी जो संस्कृति है उसमें मिलती है। तो यहाँ पे पूरी में जिस प्रकार से हम कहानी को देखते हैं तो मुझे लगता है कि वुमेन एम्पावरमेंट की जिसको स्त्री मुक्ति की पहला ऐसा उदाहरण ऐसा भी उसको हम देख सकते हैं। तो बाहर के देशों से हमें सीखने की आवश्यकता नहीं है फेमिनिज्म एक्चुअली, तो हमारे भारत में ही इस प्रकार के ऐसे कई सारे उदाहरण हैं कि जिस प्रकार से लक्ष्मी ने उसका जवाब दिया और आगे जाके उन्होंने उस प्रकार से जो भी विरोध है वो सही ढंग से वहाँ पर दर्ज किया है। तो वो जो है वो हमारे सामने एक मिसाल बन के खड़ा होता है। तो फेमिनिज्म ट्रू इन ट्रू सेंस अगर हम कहेंगे तो ये इस प्रकार का एक उदाहरण मुझे लगता है कि है पूरी का अगर हम देखते हैं तो। मु धन्यवाद देबी मनीषा मैडम एवं चंदना मैडम को दुजन जाक आम सहित जोड़ी होते। मनीषा मैडम जे कि भारतर विभिन्न राज्य में जाकि विभिन्न प्रकार वुमेन एम्पावरमेंट कार्य करता सहित जी रही चंदना मैडम आम ओडिशा से वुमेन एम्पावरमेंट को विभिन्न प्रकार कार्य कर दुजन जाक ओडिशा चेष्टा करछन्ति किभळी भाव में ओडिशा महिला मैंने सशक्त हुंतु।